किस तरीके से हम जो है आज बना पाएंगे बॉटल्स की बोट। क्या वो काम करेगी या वो काम नहीं करेगी। सा भी जो मटेरियल है वो वेस्ट नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी ये जो मटेरियल है ये वेस्ट ही है। सबसे पहले गाइस एक बेस बनाना पड़ेगा बॉटल्स का। हो गए यहाँ पर अब आप लोग देख सकते हो कि हमने इस तरीके की बहुत सारी लेयर्स बना दी हैं। इनको अब चिपका देंगे एक साथ में। कितने बड़े साइज की गाइस जो बोट है वो यहाँ पर बन के तैयार हो चुकी है। बात यह है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ बॉटल्स का यूज किया गया है, कोई लकड़ी नहीं, कोई लोहा नहीं। अब बारी है टेस्टिंग करने की, तो गाइस लेकर के चलते हैं इसको पानी में। तो लोग जा रहे हैं सिर्फ टेस्टिंग के लिए। चलो अब इसको जो है गहरे पानी में लेके चलते हैं। करा पाने करा डब विच गन तरा जेब विच काली खब्बी सीटी उते रन करा